पहाड़ और यहाँ का मौसम खुद में ही एक जादू होता है, क्योंकि पता ही नहीं चलता हम कब फर्स्ट से अर्श तक पहुँच जाते हैं दिखते ही दिखते। और अभी वी आर सो लकी ना, क्योंकि हम बादलों के बीच में रहते हैं। मॉर्निंग, हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम जूली और मैं आ गई हूँ अपने एक और न्यू ब्लॉग के साथ। सुबह का टाइम है और मैंने मुंह बिल्कुल भी नहीं धोया है, सो बाल भी थोड़ा बिखरे बिखरे हैं बट इट्स ओके, क्योंकि वेदर काफ़ी अच्छा था। सो मैंने सोचा क्यों ना ब्लॉग यहीं से स्टार्ट किया जाए और मॉर्निंग व्यू भी दिखाया जाए। सो मैं तो काफ़ी ज़्यादा इंजॉय कर रही हूँ नेचर को, और सुबह सुबह जो मैंने अपनी नींद ख़राब की है उसका मुझे बिल्कुल भी गम नहीं है, क्योंकि ये जो नेचर है, आई मीन मॉर्निंग व्यू, काफ़ी अच्छा है और मुझे बहुत खुशी हो रही है ये सब चीज़ें देख के। और शायद मैं इन सब चीज़ों को काफ़ी मिस करूँगी जब मैं यहाँ से काफ़ी दूर चली जाऊँगी। वो कहते हैं ना, चांद बनने के लिए जुगनू को जलना ही पड़ा, मंजिलों का शौक था, घर से निकलना ही पड़ा। तो बाहर तो सब कुछ ही जाना एक दिन। सो ये है टमाटर। ये है झंगोरा, काफी अच्छा और खैर इस बार, है ना? माय गॉड, बहुत अच्छा और खैर इस बार तो। देख के तो मेरे को एक गाना याद आ रहा है, तो जंगल में साटी मैं कहते कानूनी ते बुढ़ा काला बजगा ते बुढ़ा कम जाऊंगी नकली लगे जुंग दाड़ी ते दिखने आयो मैं 15-25 कुछ ते दिखने आयो मैं दिल्ली में बसी। लेकिन अब नहीं खाते, पहले के लोग तो इसकी ना खिचड़ी खीर पता नहीं क्या क्या खाते थे। तो दिन में इसकी क्या दिन में इसके चावल और शाम को ना, मतलब झंगोरा का ना, वो झंगोरा का चावल करते थे, चावल खाते थे झंगोरे के, और कोदे की रोटी बना के कोदे की रोटी खाते थे। लेकिन अब लोग इतने आलसी हो चुके हैं कि इसको बोलते ही नहीं है। यार बहुत मेहनत लगती है। आज हम इन टमाटरों को तोड़ेंगे, देखिए। शिट, बारिश भी स्टार्ट हो गई, मेरा फोन तो नहीं भीगेगा। वाह माइजू,
टमाटर क्यों नहीं तोड़ रही? इस खेत में टमाटर खत्म हो गए। अब क्या तोड़ेगी? कुछ भी नहीं। हाँ, चल फिर घर चलते हैं। अभी और भी ना। हाँ। Guys, ये है हमारे टमाटर और इस घुसेगी कैसे लाइन में? अच्छा। गाइस ये है हमारे लाल लाल टमाटर। वो हरे है यार। ये क्या है, लाल ही लाल है। ये है खेत। और ये है किरण बैठी हुई पेड़ के नीचे। अब हम इनको इसमें भरेंगे। क्या करोगे? अब हम इन टमाटर को इसमें पैक करेंगे। कहाँ के लिए? ऋषिकेश के लिए। मंडी के लिए? क्या कर रही, इतने ज्यादा टमाटर के भी रेट नहीं है। गाइस ये है हमारे टमाटर रखने का घर, ये देखिए। बाप रे, कितने टमाटर है। अगर आपको टमाटर चाहिए होगा तो हमसे संपर्क कीजिएगा।